नाम है आपका? निक्की। निक्की, क्या घटना हुई है आपके साथ में? जी कल 2 बजे 2 लेडीज़ आई थी। अच्छा। हम घर पे थे नहीं, मैं अभी भी। वो मेरे लड़के को लेके चली गई, मेरी चलो तुम्हारी मम्मी बुला रही। अच्छा, वो चला गया मेरे साथ। तो इस बात का पता कैसे चला आपको कि वही लड़की लेके गई है? पड़ोसियों ने बताया जैसे कि 2 लड़की आई थी तेरे घर, अच्छा। उनके साथ तेरा लड़का प्यार से चला गया हाथ पकड़ अच्छा, के। कब की घटना आई है? हाँ जी, कब की घटना आई है? ये कल दिन में 2 बजे की। क्या अभी तक आपके बच्चे का कुछ पता चला नहीं चला? कुछ भी नहीं पता। आपने रिश्तेदारी में पूछा कहीं? सब जगह पूछ लिया जी। 2:30 बजे तक मैं यहीं था, रात को 2:30 बजे गया हूँ। वो महिला किस लिए आई थी वहाँ पे, क्यों घूम रही थी, कुछ बताया किसी ने? नहीं, वैसे तो 2 घूम रही थी, लेकिन ये सर कह रहे हैं कि वो नहीं है, वो 2 लड़की अलग थी। वो दो लड़की अलग है। वो सर्वे करती फिर रही थी, तो इसके चक्कर में सोच रहे थे हम कि शायद वो ही ले गई हैं। ये अच्छा। कह रहे हैं कि वो नहीं ले गई हैं, कोई और है। तो अभी तक कुछ पता नहीं चल पाया आपको? और उसके बाद बाइक पे दिख रही हैं, बाइक से। उसके बाद आगे तो कुछ भी नहीं दिखा। किसी के खिलाफ कोई आपने कोई तहरीर वहरीर कुछ? नहीं, अभी किसी के कोई नाम वाम नहीं हुआ है। तहरीर दे दी पुलिस में? तहरीर दे दी थी रात, उसमें अखबार में आया हुआ, मैंने तो किसी का नाम दिया नहीं था, लेकिन उसमें आया हुआ कि बुआ ले गई।